بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم. اختلاف روايات کے ساتھ اس مہینے کی 27ویں شب کو لیلۃ الاسراء کہا جاتا ہے. اسراء اور معراج ایک ہی واقعے کے دو نام ہیں، لغوی اعتبار سے دونوں کے معنی الگ الگ ہیں. اسراء کہتے ہیں رات کے وقت میں کسی کو سفر پر لے جانے کو، اور معراج کہتے ہیں سیڑھی کو، زینے کو، جس کے ذریعے سے پستی سے بلندی کی طرف آدمی جاتا ہے. اس کا مصدر عروج ہے، اس کے معنی بلندی کی طرف جانے کے ہیں. جو واقعہ اس نام سے حضرت علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت طیبہ کا روشن باب اور سنہرا عنوان بنا ہوا ہے، اس واقعے کا ابتدا اسراء ہے اور اس کا آخر کا حصہ معراج ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت ام ہانی کے مکان میں آرام فرما رہے تھے مکہ مکرمہ میں، تو دو فرشتے چھت کھول کر کے اوپر سے اترے اور انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں سے اٹھا کر حطیم میں لایا، جو کعبۃ اللہ کا بیرونی حصہ ہے، اور حضرت علیہ الصلاۃ والسلام کا سینے مبارک شق کر کے آپ کے قلب مبارک سے جو آلائش نفسانی ہے اسے ختم کیا، اور اسے جنت سے لائے ہوئے تشت میں زمزم سے پانی لے کر دھویا، اور اس کے بعد اسے اپنی جگہ پر رکھ دیا. ایسا واقعہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ متعدد مرتبہ پیش آ چکا ہے. جب آپ بچے تھے تب بھی آپ کے ساتھ حلیمہ سعدیہ کے وطن میں ایسا معاملہ فرشتوں نے کیا تھا. محدثین نے متعدد مواقع پر اس واقعے کا ذکر کیا ہے. اس موقع پر بھی یہ واقعہ پیش آیا، پھر اس کے بعد فرشتوں نے آپ کو تیار کیا اور ایک سواری آپ کے لیے ظاہر کی اور سامنے لے آئے اور اطلاع دی کہ اللہ رب العزت نے آپ کو اپنی بارگاہ قدس میں طلب کیا ہے، آپ اس سواری پر سوار ہو کر ہمارے ساتھ سفر کا آغاز کریں گے. حضرت علیہ الصلاۃ والسلام نے جب اس سواری پر سوار ہونے کی کوشش کی، ارادہ فرمایا، تو چونکہ وہ سواری جنت سے لائی گئی تھی اور انسانوں کا سوار ہونا اس دنیا کی مخلوق کا اس کے لیے اجنبی معاملہ تھا، اس لیے مانوس نہیں ہوئی بلکہ اس نے تھوڑی سی شوخی کی. جبرائیل علیہ السلام نے اس کو خبر دی کہ یہ امام الانبیاء محبوب خدا ہیں اور تجھے شرف حاصل ہو رہا ہے کہ تو ان کی سواری بنے. اس خبر کو سن کر، اس معرفت کے بعد وہ سراپا اطاعت و فرما برداری بن گئی، اور حضرت علیہ السلام اس جانور پر سوار ہو کر جس کا نام روایات میں براق کہا گیا ہے سفر کا آغاز فرمایا. اس کی لوگوں نے جو تصویریں بنا رکھی ہیں
ये तखय्युलात व तसव्वुरात हैं, हकीकत में किसी ने देखा नहीं और किसी को मालूम नहीं कि वह कैसी सवारी है। हज़रत अलैहिस्सलाम और फरिश्ते जानते हैं, लेकिन जैसे गैर मुस्लिम लोग हैं बिरादरान वतन, उनके यहाँ जितनी मूर्तियाँ हैं तसव्वुरात व तखय्युलात का एक खाका है जो उन्होंने बना लिया है। उनके बारे में उनकी किताबों में जो कहानियाँ और जो किस्से और जो वाकयात आए हैं, उन वाकयात की एक नज़री शक्ल उन्होंने बना ली है, तस्वीर बना ली है, और वही मूर्तियाँ हैं जिसको वो पूजते हैं। ऐसे ही अब तो बहुत कम हो गया, हमारे बचपन में हमने देखा कि मुसलमानों के घरों में शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की तस्वीर लगी होती थी और ख्वाजा मईनुद्दीन अजमेरी चिश्ती की तस्वीर लगी हुई होती थी, बुर्राक की तस्वीर होती थी, उसको पर लगा दिए अपनी तरफ से क्योंकि वो बहुत तेज़ रफ्तार जानवर था। तो ख्यालात का खाका बनाकर लोग उसको समझते हैं कैसे। अब किताबों में पढ़ लिया कि हजरत बहुत खूबसूरत थे, बुलंद बाला थे और पगड़ी बांधते थे, अबा कबा पहनते थे, बड़ी दाढ़ी रखते थे, जो किताबों में नक्शा आया था वो तो ठीक है, जैसा लोगों ने देखा वैसा लिखा, लेकिन मुसव्विर को उस तस्वीर का खाका बना देने की सूझी तो उन लोगों ने बनाई और खूब चलती थी, बड़े अकीदत से घरों में लगा के रखी जाती थी। अल्हम्दुलिल्लाह जैसे जैसे जहल का अंधेरा छटता गया और इल्म की रोशनी आती गई, लोगों ने इन रिवायती चीज़ों को छोड़ दिया जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। बहरहाल एक जानवर था जो जन्नत से लाया गया था, उसकी ताकत जन्नती जानवरों की ताकत थी। हज़रत अलैहिस्सलाम इस पर सवार हुए और यहाँ से सफ़र का आगाज़ हुआ। 22 सहाबे किराम और 2 सहाबियात इस वाक़े के नाक़िल हैं और बयान करने वाले हैं, और इन रिवायतों की जो सनद और तुरुक हैं उसके एतबार से ये सैकड़ों रिवायतें हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस वाक़े को बहुत हद तक एकजा बयान करने की कोशिश फरमाई है। बुखारी शरीफ में उसको उन्होंने एक जामे अंदाज में मुरतब कर दिया है, लेकिन हदीस की दीगर किताबों में उसकी मज़ीद तफसीलात और मज़ीद तशरीहात हमें मिलती हैं। खुलासा उन सब बातों का ये है, तमाम रिवायतों का, कि वहाँ से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम इस सवारी को लेकर रहबर बनकर चले। कुरान में सिर्फ इतना कहा गया है, पाक है, बेऐब है, बुजुर्ग और मुक्तदिर है वो ज़ात जिसने अपने अब्द को, अपने बंदे को एक रात में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक सैर कराई। सुबहाना, पाक है वो ज़ात हर ऐब से, हर कमज़ोरी से, हर ज़ौफ से, हर इज्ज़ से पाक है। अल्लज़ी जिसने असरा बेअब्दिही सैर कराई अपने बंदे को, लैलन एक रात के किसी हिस्से में, मिनल मस्जिदिल हरामी मस्जिद हराम से, इलल मस्जिदिल अक्सा मस्जिद अक्सा तक, अल्लज़ी जो बारकना हौलहू हमने उसके अतराफ की पूरी सरजमीन शाम को बाबरकत ज़मीन बनाया है, लिनुरियहु मिन आयातिना ताकि अपने इस बंदे को अपनी कुदरत की निशानियां हम दिखाएं, इन्नहु हुवस समीउल बसीर यकीनन अल्लाह ताला ही सुनने वाला और देखने वाला है। इतना हिस्सा जिसको इसरा कहा जाता है ये कुरान में नाजिल हुआ है और सूरे बनी इसराइल की पहली आयत है। इसमें अल्लाह ने बताया कि आपका ये सफ़र मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक एक सफ़र की सूरत में हुआ, जैसे दुनिया में सफ़र होते हैं, क्योंकि ये दुनिया ही में हो रहा था। दुनिया में जैसे आप ऊँटनी पर सवार होकर मुख्तलिफ गज़वात में तशरीफ ले गए, मुख्तलिफ इलाकों का सफ़र फरमाया, ऐसे ही चूँकि इस दुनिया ही में सफ़र हो रहा है इसलिए दुनियावी असबाब के तहत हज़रत अलैहिस्सलाम
एक सवारी पे बिठला कर ले जाए गए मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा। मस्जिद अक्सा उस जमाने के मुल्क शाम में है। इस जमाने में बहुत से मुल्क अलग अलग हो गए, जैसे उर्दुन अलग हो गया, वो उर्दुन कहलाता है, जॉर्डन एक मुस्तकिल कंट्री कहलाता है, लेकिन वो शाम ही का एक हिस्सा है। इसी तरीके से फिलिस्तीन एक मुस्तकिल कंट्री है, मगर शाम ही का हिस्सा है। इजराइल जो यहूदियों का नाजायज और नाहक कब्जा है, वो मुल्क शाम ही की सरजमीन है। ये सारे मुल्क मिलाकर पहले मुल्क शाम कहलाए जाते थे। अब मुल्क शाम में मस्जिद अक्सा थी, जिसको अब अल कुद्स कहा जाता है, उस मोहल्ले को, उस बस्ती को जिसमें मस्जिद अक्सा और बैतुल मक़दिस वाक़े है, यानी पूरा हरम वाक़े है, इसको अल कुद्स कहा जाता है। अल कुद्स मुसलमानों की अमानत है, रोज़े अव्वल से लेकर आज तक मुसलमानों की अमानत है, और फिर आज से लेकर क़यामत तक भी मुसलमानों ही की अमानत है, उससे मुसलमानों ही का रिश्ता जुड़ा हुआ है। नबियों की तौहीन व तनकीस करने वालों का खुद से कोई रिश्ता नहीं है। खुद से रिश्ता उनका है जो अंबिया की ताजीम करते हैं, अंबिया की तहरीम करते हैं, अंबिया के मर्तबे और मकाम का एहतराम करते हैं। उन्हीं लोगों के लिए उन्हीं का रिश्ता अल-कुद्स से जुड़ा हुआ है, खा बैतुल मक़दिस हो, खा मस्जिद अक्सा हो। हम मुसलमान आलम जो भी अंबिया की ताजीम करने वाले हैं, तमाम अंबिया की बिला तफरीक एहतराम करने वाले हैं, उनका क़िबला है। पहले अल्लाह ताला ने काबतुल्लाह को क़िबला बनाया, फिर अल्लाह पाक ने मस्जिद अक्सा को क़िबला बनाया, बैतुल मक़दिस को, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वापस काबतुल्लाह को क़यामत तक के वास्ते क़िबला मुस्लिमीन बना दिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने। ये सब अल्लाह ने तहवील फरमाई, अल्लाह ताला का, अल्लाह को अपने मामलात में तहवील का पूरा हक है और किसी का उसमें दखल नहीं। तब्दीली अल्लाह कर सकते हैं, तहवील कर सकते हैं, अल्लाह ताला तब्दील कर सकते हैं, सब कर सकते हैं अल्लाह पाक। लेकिन जब एक मरतबा खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बियासत के बाद और उनके इस दुनिया से पर्दा फरमा जाने के बाद और वही के मुनक़ते हो जाने के बाद अब क़यामत तक दीन इस्लाम के अहकाम में, आमाल में, अक्वाल में, अकायद में, तहजीब में किसी किस्म की कोई तब्दीली का इम्कान बाकी नहीं है। किसी किस्म की कोई तब्दीली ना कोई कर सका है ना कोई कर सकता है, और अगर कोई करे तो इस्लाम उसे बर्दाश्त भी नहीं करता, कबूल भी नहीं करता उसे। ये खातमुन्नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कमाल है और ये उनका इम्तियाज है जो किसी नबी को भी हासिल नहीं है, सिर्फ आप ही को हासिल है। जब किसी नबी को हासिल नहीं तो किसी उम्मती को भी हासिल नहीं हो सकता, बदरजे औला नहीं हो सकता किसी उम्मती को हासिल। बहरहाल हज़रत अलैहिस्सलाम यहां से चले मस्जिद अक्सा पहुंचे। उस जमाने में जब ऊँटों से सफर होता था और अगर बहुत तेज रफ्तार कोई सवारी थी तो वह घोड़े की सवारी थी, कि घोड़ा काफी तेज रफ्तारी से चलता है, दौड़ता है और जल्दी मंजिल तक पहुंचाता है। ये उस जमाने की सबसे एक्सप्रेस सवारी थी। तो घोड़े पर और ऊंट पर बैठकर सफर करने वाले जहां हफ्तों की मसाफत तय करके पहुंच सकते थे, चंद लम्हात में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हज़रत अलैहिस्सलाम को इस जन्नती सवारी के जरिए से पहुंचा दिया। इस जन्नती सवारी की अपनी रफ्तार थी। इरशाद फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ऐसा तेज रफ्तार मरकब था कि एक कदम उतने फासले पर रखता था जहां तक सहरा में किसी की नजर जा सकती, खुली जगह पर आदमी की नजर आखिर से आखिर जहां तक जा सकती है, काफी दूर तक नजर की हद होती है जिसकी निगाह अच्छी हो, और हुजूर अलैहिस्सलाम की निगाह तो सबसे तेज और रोशन थी। जिसकी निगाह अच्छी हो, उसकी निगाह सहरा में खुली जगह में जहां तक जा सकती हो, उसको हद नजर कहते हैं।
हद नजर, इंसान की विजन का एंड और इंतहा। हद नजर, वहां एक पांव रखता था। अब जाहिर है कि उसकी सवारी के उस सवारी की रफ्तार कैसी होगी, हवा की तरह चल रहा। इसके बावजूद रिवायात हदीसिया से पता चलता है कि जिब्राइल ने इस सवारी को जगह जगह इस सफर में रोका, मुतअद्दद मकामात पर रोका और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की मौलत पर रोका। वादी सीना, जहां हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एतकाफ फरमाया था 40 दिन तक अल्लाह के हुक्म से, और अल्लाह ताला ने उनको वहां पर तजल्ली के जहूर के जरिए नबूवत अता फरमाई थी, वहां पर भी रोका। इस तरह 3 या 4 मकामात पर सवारी रुकवाई, उस जगह का तारुफ कराया कि इस जगह की यह तारीखी मुबारक नस्बत है। हज़रत अलैहिस्सलाम ने वहां पर 2 गाने तशक्कुर अदा फरमाया, फिर आगे बढ़े यहां तक के बैतुल मक़दिस आ गया। बैतुल मक़दिस में जब हज़रत अलैहिस्सलाम पहुंचे तो चूंकि दारे असबाब में थे, हज़रत अलैहिस्सलाम ने अपनी सवारी को बैतुल मक़दिस के सामने एक चट्टान में, जिसमें सुराख था और जिसमें पहले ज़माने के नबियों ने भी अपनी सवारियां बांधी थी, हज़रत अलैहिस्सलाम ने अपनी सवारी वहां पर बांध दी और फिर मस्जिद में तशरीफ लाए। अल्लाह तबारक व तआला शानहु ने तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम की अरवाह कुदसिया को, जो जाहिर है कि पहले गुजर चुके हैं, उनमें से कोई दुनिया में नहीं है, सब गुजर चुके हैं, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर सैयदना मूसा अला नबीना व अलैहिस्सलाम तक जितने नबी हैं वो मौत का मजा चख चुके हैं। इस दुनिया से गुजरने के लिए अल्लाह ने जो एक मरहला रखा है, जिस मरहले का नाम मौत है, उस मरहले से सारे अंबिया गुजर चुके हैं। सिर्फ बनी इसराइल के आखिरी नबी सैयदना हजरत ईसा मसीह इब्ने मरियम अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम, वो अभी तक मौत का मजा नहीं चखे हुए हैं। वो जिंदा हैं, बेक़ैद हयात हैं, अल्लाह की कुदरत और उसके एजाज का मजहर हैं, आसमानों पर उठा लिए गए हैं और आसमानों पर उसी तरह अपनी उम्र गुजार रहे हैं। गोया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक इस वक्त में 2023 बरस हो चुकी है, क्योंकि ये 2023वां साल चल रहा है उनकी विलादत का। मसीही कैलेंडर उनकी विलादत से चला, इसलिए अरब लोग कहते हैं 2022 को, 2023 को मीलादी ये कहते हैं, और 1444 को हिजरी कहते हैं। ये हिजरी कैलेंडर है, नबी की हिजरत के साल के मुहर्रम से शुरू हुआ है। हिजरत तो रबीउल अव्वल में हुई, लेकिन कैलेंडर मुहर्रम से शुरू हुआ है, जिस साल आपने हिजरत फरमाई है। तो 1444वां साल चल रहा है आपकी हिजरत वाले साल से, और सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश वाले साल से इस वक्त में 2023वां साल चल रहा है। इस प्यारे नबी की उम्र इस वक्त में 2023 बरस हो चुकी है और हयात है, और जब तक अल्लाह को मंजूर होगा हयात रहेंगे, और सैयदना व हबीबुना हजरत महदी अलैहि सलातु वस्सलाम के जुहूर के बाद नुजूल होगा हजरत ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम का। मैं किसी जुमे में इसकी तफसील आपको बता चुका हूं, पहले जुहूर महदी होगा, फिर नुजूल ईसा होगा।
तब हजरत ईसा आसमानों से तशरीफ लाएंगे, तो पता नहीं उस वक्त तक और उनकी उम्र कितनी हो जाएगी। फिर आने के बाद भी 40 बरस दुनिया में रहेंगे। इस तरह उनकी उम्र अल्लाह ने इतनी पूरी लिखी हुई है, वो बकैद हयात है। उनको एक को छोड़ दो तो इन्नक मय्यतुन व इन्नहुम मय्यतून, तमाम अंबिया बशमूल हमारे नबी अलैहिस्सलाम के इस दुनिया से गुजरने के वास्ते मौत के मरहले से गुजर चुके, सब के सब गुजर चुके हैं। तो अब वहां एक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा सलामत, और मां बकी अंबिया की अरवाह मुबारका हुजूर अलैहिस्सलाम की जियारत के वास्ते मस्जिद बैतुल मक़दिस में पहुंच गए। वहां इतनी जगह में 1.25 लाख नबी कैसे आएंगे? छोटी मस्जिद है, इसमें 1.25 लाख कैसे आएंगे? तो एक तो ये अजसाम नहीं थे, अरवाह थी जो छोटी सी छोटी जगह में आ सकती है। बहुत लतीफ होती है रूह, जिस्म कसीफ होता है, रूह बहुत लतीफ होती है। दूसरे ये कि वो अल्लाह ने अपना मोजज़ा जाहिर किया, अपनी कुदरत और एजाज का इजहार फरमाया है, उसके लिए अल्लाह ताला पाबंद वसाइल नहीं है। अल्लाह ताला अपनी कुदरत से जो चाहे करे और जिस तरह चाहे करे कर सकता है, क्योंकि अला कुल्ली शैइन कदीर है। इस पर भी कादिर था कि अपने हबीब की जियारत के लिए तमाम 1.25 लाख नबियों को एक घर में जमा कर दे, एक रूम में जमा कर दे। ये उसके कुदरत के बाहर नहीं है, ये उसकी कुदरत के अंदर है। इश्काल और एतराज उनको होता है जो इन चीजों को अकलियात की रोशनी में देखते हैं, इन बातों को कुदरत खुदाबंदी की रोशनी में नहीं देखते। अगर कुदरत खुदाबंदी की रोशनी में देखें तो सब मुमकिनात में से है, नामुमकिन इंसानों के लिए होता है, अल्लाह ताला के लिए नहीं होता। यफालू मा यशा, जो चाहे करता है, जो चाहे करता है, वो अल्लाह के लिए कुछ भी नहीं है। ये एक एजाज था, ये एजाज आपका दिल खुश करने के लिए था, इसलिए कि आपका मन बहुत दुखी था उन दिनों, आपके दिल में बहुत रंजिशें थी जो लोगों ने उनको पहुंचाई थी, जो दुश्मनों ने उनको दुखाया था। बिलखुसूस वो आखिरी वाकया जो ताइफ के सफर के दरमियान आपको पेश आया था, एक इज्जत मआब हस्ती, एक निहायत मुबारक खानदान से ताल्लुक रखने वाली शख्सियत, एक वो जात जिसके आबा व अजदाद सब के सब मुअज्जज़ व मोहतरम समझे गए, और जिसको खुद अपने वतन में नबुव्वत के ऐलान से पहले लोगों ने अस्सादिक अल अमीन का खिताब दिया, आंखों का तारा बनाया, दिल का सहारा बनाया, आज वो एक बस्ती से इस तरह लौट रहा था कि उस पर संगबारी की जा रही थी, पत्थर मारे जा रहे थे, एक खादिम था जो चौतरफ से आने वाले पत्थरों को रोक नहीं सकता था, लिहाजा आपसे टकरा रहे थे पत्थर, आपका जिस्म लहू लहान हो रहा था, आपके जिस्म मुबारक से खून निकल के बह रहा था। हजरत अलैहिस्सलाम थक हार के ज़ौफ़ कमजोरी महसूस करके चलते चलते कहीं बैठ भी जाते थे तो सीरत निगार लिखते हैं कि ये ओबाश बदमाश बगल में हाथ दे के खड़ा करते थे कि यहां नहीं बैठिए, पहले हमारी जमीन छोड़ दीजिए। किसी तरह बाहर आ गए ताइफ के। बाहर आने के बाद शहर के बाहर में मक्के वालों ही का एक बाग था अंगूर का, उस बाग में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साये में थोड़ी देर छांव में बैठना चाहते थे, जाकर बैठे। जो वहां बाग के ओनर और मालिक लोग बैठे हुए थे अंदर उनके फार्म हाउस में, उन्होंने वहीं से देखा, चूंकि उन्हीं के खानदान के रुआसा थे, देखते ही पहचान लिया यह हमारी कौम का भतीजा मोहम्मद है। जख्मी हालत में देखा, थका मांदा देखा और हैरान देखा
लेकिन उनके अंदर, उनके सीनों में पत्थर थे, दिल नहीं था। वो आए नहीं, वो मिले नहीं, हमदर्दी का एक बोल भी नहीं बोले। वहीं बैठकर अपने नौकर को बुलाया, अपने बाग के रखवाले और माली को बुलाया और उससे कहा, कुछ अंगूर का एक खोशा तोड़कर इस बंदे के सामने रख दो, कोई मुसाफिर मालूम होता है, खा ले, वो खिला दो। बस इतनी हमदर्दी उन्होंने की हजरत अलैहि सलाम से, हक के कराबत। उसने लाकर के, अजनबी आदमी वो तो जानता नहीं था, उसने लाकर प्लेट में अंगूर रखे। हजरत अलैहि सलातु वस्सलाम ने अपने चेहरे मुबारक से खून और पसीने को पानी से साफ किया, पोंछा, और उसके बाद उस अंगूर को खाने के वास्ते बिस्मिल्लाह कहा, क्योंकि कोई अमल अल्लाह के नाम के बगैर अच्छा काम हमारे नबी नहीं करते। बिस्मिल्लाह कहा और अंगूर उठाया। उस माली का नाम अद्दास था। उस माली ने कहा कि ये इस सरजमीन में बिस्मिल्लाह क्या है, यानी इस इलाके लोग खाने से पहले लात व मनात व उज्जा, यगूस, यऊक और नस्र और वद के नाम लेते हैं, यहां कौन अल्लाह का नाम लेके खाता है, इस सरजमीन पर बिस्मिल्लाह क्या है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे अल्लाह का नाम है। और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उससे पूछा कि तुम कहां के हो। उसने जवाब में कहा, मैं नीनवा का रहने वाला हूं, यहां नौकरी करता हूं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अच्छा, अल्लाह के पैगंबर यूनुस बिन मत्ता के वतन के रहने वाले हो तुम। तो वह खुशी से उछल गया और कहने लगा, आपको हमारे इलाके के नबी का नाम कैसे मालूम। फरमाया, वो मेरे भाई हैं, मैं भी नबी हूं और वो भी अल्लाह के नबी थे। जब आपने कहा मैं अल्लाह का नबी हूं, तो वो फौरन आपके कदमों में गिरा और इस्लाम कबूल कर लिया। वो सब सरदार बैठ के वहां से तमाशा देख रहे थे। उन लोगों ने उसे पुकारा, आवाज दी और बुलाया। अब बुलाकर कहा, अगर तुमको अपना दीन धर्म बदलना ही है तो ईसाई बन जाओ, ईसाई मजहब इनके मजहब से बहुत अच्छा है, कम से कम उस मजहब में चले जाओ, इनके मजहब में क्यों जा रहे, ये तो साबी है, बेदीन है, आबा व अजदाद का मजहब छोड़ दिया इस शख्स ने। लेकिन उसने बात नहीं मानी, वो अपने ईमान पर कायम रहा। उसको एक नबी के नाम से दूसरे नबी से ऐसी मोहब्बत हो गई थी जो उसके दिल में ईमान का दिया जला गई थी। हजरत अलैहिस्सलाम यहां से वापस आए, मक्के के करीब पहुंचे, तो अब सवाल ये पैदा हुआ कि जो लोग मक्का छोड़कर चले जाते थे, मक्के वालों का दस्तूर ये था कि वह दोबारा आने नहीं देते थे, यानी शहरियत कलादम कर देते थे, नेशनलिटी खत्म कर देते थे उसकी, इसलिए वह दोबारा आके नहीं रह सकता था अपने वतन के अंदर। इसलिए हुजूर अलैहिस्सलाम को ख्याल हुआ कि अब अगर मैं जाऊंगा तो ये लोग यही कहेंगे कि आपकी शहरियत खत्म है, आप यहां नहीं रह सकते, तो फिर मेरा तो कोई ठिकाना भी नहीं रहेगा, कहां रहूं। फिर आपको ख्याल आया कि मक्के के लोग अगरचे मेरे दुश्मन हैं, लेकिन बाद शरीफ लोग भी मक्के में हैं जो मेरे टक्कर में नहीं है, मुझे नबी नहीं माना, मेरे ऊपर ईमान नहीं लाए, लेकिन टकराते भी नहीं है मेरे से। ऐसे भी कुछ लोग थे मक्के में, उनमें से हजरत मुतइम इब्न अद्दी को हजरत अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुनासिब समझा कि उनसे कहें कि वो आपको अपनी अमान में ले लें, अपनी किफालत में ले लें। अमान और किफालत में कोई शहरी ले लेता है किसी दूसरे को, तो वो भी वहां का शहरी हो जाता है। इसलिए मुतइम बिन अद्दी के पास जैद इब्न हारिसा के जरिए पैगाम भेजा। मुतइम बिन अद्दी ने कबूल कर लिया, अपने जवान बच्चों को लेकर ऊंटों पे सवार होके आए और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ऊंट पे सवार करके अपने साथ लेकर मक्के में दाखिल हुए। और मक्के में कावतुल्लाह में पहुंचकर हरम में ऐलान किया कि मोहम्मद को मैंने पनाह दी है,
जो कोई उनसे जंग करेगा वो मेरे खानदान से जंग करेगा। तो ये पनाह का ऐलान हो गया और हजरत अली सलाम वापस मक्के मुकर्रमा में आ गए। लेकिन आप समझ सकते हैं कि मक्का जिसके आबा व अजदाद का वतन है, मक्का जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की बदौलत आबाद हुआ है, मक्का जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुर्बानियों की यादगार है, मक्का जो हजरत सारा और हजरत हाजरा की कुर्बानियों की यादगार है, जिसका आबाई और मौरूसी वतन है, उसको अपने वतन में आने के लिए किसी की पनाह लेना पड़ा। क्या क्या गमों के पहाड़ थे जो कल्ब मुबारक पर आते जा रहे थे। ये चीजें आम आदमी के लिए कोई अहमियत ना रखे, जो गयूर और शरीफ इंसान होता है उसके लिए ये तो बड़े वजनी और भारी पहाड़ हैं जो बर्दाश्त करना आसान काम नहीं है। हुजूर अलैहिस्सलाम सबको सह रहे थे राह खुदा अल्लाह की खुशनुदी के खातिर। इस सफर से वापस होते हुए उतबा के बाग में बैठकर हजरत अलैहिस्सलाम ने अपने पूरे सफर की भिपता अल्लाह को सुनाई थी और अल्लाह के सामने रखी थी। उसमें एक बात यह फरमाई थी, इल्लम तकुन साखितन अलैया फला उबाली, अल्लाह पाक बहुत कुछ मेरे साथ हो चुका, अब बहुत कुछ हो रहा है जो एक इंसान के तहम्मुल और बर्दाश्त से बाहर निकल रहा है, लेकिन आपकी तौफीक से बर्दाश्त कर रहा हूं। आप नाराज नहीं हैं तो मुझे इन परेशानियों, तकलीफों, जिल्लतों, रुसवाइयों, ईजा रसानियों और मार मार के जख्मी करने और हरम में जलील करने और सज्दे की हालत में ऊंट की उजड़ी डालने और गले में कपड़ा डालकर गला घोटने की कोशिश करने और घर के सामने आग बिछाने और खुद सगे चचा का कचरा ला ला कर घर के सामने डालने के निकलने ना पाए, जाने ना पाए और घर में ताफुन होता रहे और सगे चचा का दो हाथ से मट्टी उठा उठा कर फेंकने, क्या क्या जिल्लतें हैं जो फी सबीलिल्लाह नबी पर गुजर रही हो, नबी उससे निकलते जा रहे। अल्लाह पाक अगर आप खफा नहीं हैं तो मुझे कोई गम नहीं। एक ही इस बंदे का टारगेट है, हदफ है, मतलूब है, तलाश है आपकी रिजा, आपकी रिजा। अगर आप नाराज नहीं हैं, मुझे कोई परवाह नहीं है कि दुनिया मेरे साथ क्या मामला करती है, दुनिया मेरे साथ क्या सलूक करती है। मैं हर आजमाइश से निकल जाऊंगा, गुजर जाऊंगा। अल्लाह पाक बस इतनी तसल्ली चाहिए कि आप नाराज नहीं है, आप खफा नहीं है, क्योंकि मुझे और कुछ नहीं चाहिए। अगर आप राजी हैं तो सब कुछ है, और अगर आप नहीं तो कुछ भी नहीं। इन्ना सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीका ला, रब्बुल आलमीन की रिजा के अलावा किसी चीज का तालिब नहीं हूं, आपकी रिजा चाहता हूं, आपकी खुशनुदी चाहता हूं। इसका अमली जवाब अल्लाह ताला देना चाहते थे अपने नबी को कि मैं नाराज नहीं हूं। इसलिए दुश्मना ने इस्लाम, मुशरिकी ने मक्का, कुफारे ताइफ ने आपकी जिल्लत और रुसवाई में कोई कसर उठा के नहीं रखी, तो अल्लाह ताला ने आपकी एजाज, एहतराम, ताजीम, तफर्रो, तरफो और ताली में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कोई कसर उठा के नहीं रखी, यहां तक के अपने अर्श तक आपको बुलाया और जमीन की पस्तियों से अर्श की बुलंदियों तक पहुंचाया, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें बता दिया कि प्यारे इत्मीनान रखो, मैं नाराज नहीं हूं, मैं नाराज नहीं हूं। इस नाराजगी के वसवसे को दूर करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ताइफ के बाद आपको आसमानों पर बुलाया, मेराज की नेमत से सरफराज फरमाया। फिर किसी की हिम्मत नहीं हुई कि अल्लाह के इस बरगुजीदा
और महबूब नबी की तजलील करे, एक बाल के बराबर आपकी बेइज्जती करने की किसी को हिम्मत नहीं। पहले अल्लाह ने दुश्मन को दिए हाथ, दो हाथ दो पैर दिए, अल्लाह ने जुबाने दी हिजो करने के लिए, अल्लाह ने हाथ पैर दिए तकलीफ पहुंचाने के लिए, अल्लाह ने छूट दी, खुली छूट दी। ये अल्लाह का अपना निजाम था। लेकिन जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी को तयक्कुन दे दिया, आपको ये सोचने की जरूरत नहीं है कि कभी मैं आपसे खफा हूं, ये मेरे एक निजाम है, तकवीन है, मेरा एक सिस्टम था जिस पे से मैंने आपको गुजार दिया। आप इत्मीनान रखो, अगर आप मेरे प्यारे नहीं तो फिर कौन है? तुम्हारे लिए तो कुल कायनात को सजाया है, बागे दो आलम आपकी वजह से आबाद किया गया है। अगर आपसे नाराज हो जाओ, क्यों नाराज हो जाओ? आओ अंबिया से मिलो, सबसे एजाज हासिल करो, सबकी सलामी लो, अब फिर मेरे पास आओ और आलम आखिरत को देखो, जिसमें आपके बुलंदतरीन मकाम को देख लो, क्या क्या मैंने यहां हकायक बना रखी हैं। फिर अर्श पे आओ और शर्फ तखातुब हासिल करो। किसी नबी को अल्लाह ने अपने यहां बुलाकर खिताब नहीं फरमाया, सिर्फ इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये शर्फ है कि अल्लाह ने आपको आसमानों पर बुलाया। ये महफिल हो गई बैतुल मक़दिस के अंदर। तो इस महफिल के बाद अब अगला सफर शुरू हुआ। ये अगले सफर को मेराज कहते हैं। ये उरूज से बना है, बुलंदी की तरफ जाना। अब चूंकि यहां से जो जा रहे थे आलम असबाब का सफर नहीं था, इसलिए सवारी छोड़ दी गई और अल्लाह ताला ने आलम आखिरत की सवारियां इस्तेमाल फरमाई। मेराज वो सीढ़ी जो आसमानों पर जाने के लिए बनाई गई, उससे आप आसमानों पर पहुंचे और उसके आगे रफ-रफ आपकी एक सवारी बनाई गई। रिवायतों में आखिरत की सवारियों का भी जिक्र आता है। पहले आसमान पर गए, दूसरे पर, तीसरे पर, चौथे पर, पांचवें पर, छठे पर, सातवें आसमान पर और हक तआला शानहु के अर्श तक पहुंचे। जिब्राइल अलैहिस्सलाम को असली शक्ल में देखा। उलुल अज़्म पैगंबर जो आसमानों पर रखे गए हैं उनसे वहां मुलाकात की। अल्लाह के अर्श पे गए, अल्लाह ने अपने हबीब का एजाज किया, इकराम किया और उन्हें तमगों और तोहफों से सरफराज किया। हज़रत अलैहिस्सलाम हर जगह पर अपनी उम्मत को याद रखते थे। दुनिया में नमाज पढ़ते तो अपनी उम्मत को याद रखते थे, अल्लाह कुछ माल देता तो अपनी उम्मत को याद कर लेते थे, कोई मुश्किल मुसीबत पेश आती तो उम्मत का ख्याल रखते थे, कोई खुशी मिलती तो उम्मत को उसमें शरीक कर लेते थे। उम्मत से गहरा ताल्लुक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को था। हर नबी को अपनी उम्मत से होता है, लेकिन जैसा कि अल्लाह ने हर चीज में आपको फजीलत दी है तो आपको अपनी उम्मत का ताल्लुक भी फाजिलाना ताल्लुक था। बैतुल मक़दिस में नबियों ने अपने मकामात का जिक्र किया, अपनी करामतों का जिक्र किया, अल्लाह ने कैसे कैसे मर्तबे दिए उनको। हुजूर अलैहिस्सलाम ने जब खिताब फरमाया तो अपने हबीबुल्लाह होने का भी जिक्र फरमाया, अपनी उम्मत के खैर उम्मत होने का भी जिक्र फरमाया, उम्मत को वहां फरामोश नहीं किया। तो वह अर्श पर अल्लाह के इनामात लेते हुए अपनी उम्मत को कैसे भूल जा सकते थे? इसलिए उन्होंने अपनी उम्मत के लिए भी अल्लाह से हदिया मांगा। अल्लाह ने 50 वक्त की नमाजों का तोहफा उम्मत के वास्ते अता फरमाया। हुजूर अलैहिस्सलाम बहुत खुशी से उसे लेके चले थे, लेकिन सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने जब पूछा क्या इकरामात लेके आए हैं आप अल्लाह के पास से, तो कहा कि अल्लाह ताला ने 50 वक्त की नमाज मेरी उम्मत पे फर्ज की है। कहा मैंने अपनी उम्मत का बहुत तजर्बा किया है, ये लोग 50 वक्त नमाजें नहीं पढ़ेंगे एक दिन में। अब आप आलम आखिरत ही में हैं,
अल्लाह की बारगाही में है, मौका अच्छा है, इसमें तख़फीफ करा लो, इसके अंदर डिस्काउंट करा लो। हुज़ूर अलैहिस्सलाम गए तो बाज़ रिवायात के मुताबिक 4 मरतबा 10-10 नमाजें कम हुई और 5वीं मरतबा 5 नमाजें कम की अल्लाह ने। बाज़ रिवायात के मुताबिक 9 मरतबा गए, हर दफे 5 नमाजें कम की अल्लाह ने, यहां तक के 5 रह गई। और जब 5 रह गई तो अल्लाह ने फरमाया मा युबद्दलुल कौलु लदैया, ऐ मेरे नबी मैं अपने फैसलों को बदला नहीं करता, आपके वजह से उम्मत से 45 नमाजें कम कर रहा हूं लेकिन 5 पर 50 ही का अजर दूंगा। इसलिए 5 ही पढ़ें, हम 5 पढ़ेंगे तो 50 पढ़ रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ने अदद में कमी कर दी है, अजर में कमी नहीं की अल्लाह पाक ने। 50 नमाजें सवाब के एतबार से बाकी हैं, पढ़ने के एतबार से घटा दी गई हैं, 10% तक घटा दी गई है। हजरत मूसा ने कहा ये 5 भी नहीं पढ़ेंगे, अब बेशक हजरत मूसा ने सच कहा, इसलिए कि हम अपनी समाज पर नजर डाल के देख लें क्या मुसलमान 5 नमाजें भी पढ़ने के लिए तैयार हैं, मुसलमान 5 नमाजों के लिए भी तैयार नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम ने बिल्कुल सही कहा था कि ए अल्लाह के प्यारे नबी, ए मोहम्मद, मेरी उम्मत को मैं बहुत भुगत चुका हूं, ये 5 भी नहीं पढ़ेंगे, इसमें और कम हो जाए तो अच्छा ही है, इसमें और कम करा लें। लेकिन हुजूर ने फरमाया मुझे हया आती है अल्लाह के सामने जाने से कि एक नेमत वो मुझे दे रहा है और मैं उसे घटाता जा रहा हूं, घटाता जा रहा हूं, घटाता जा रहा हूं, अब नहीं जाऊंगा, उम्मत ही को कहूंगा कि वो इसको पूरा कर ले, इसकी लाज रख ले। हज़रत अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ लाए, पूरी रात भी नहीं गुजरी थी, रात का एक हिस्सा गुजरा था। ये बात रिवायतों से भी साबित है और ये बात कुरान करीम के बयान से भी साबित है। अल्लाह ताला ने फरमाया लैलन, जो लैलन कहा जाता है तो ये उस शय का एक हिस्सा मुराद होता है, रात के एक हिस्से में ये सब कुछ हो गया, यानी पूरी रात भी इसमें नहीं लगी हुजूर अलैहिस्सलाम। और अगर पूरी रात भी मान ली जाए कि ईशा के बाद से लेके फजर तक पूरी रात में ये हुआ, तब भी बहुत बड़ा मोजज़ा है कि कैसे हो सकता है, एक रात में तो मस्जिद अक्सा तक भी नहीं जा सकते। ये मोजज़ा है, अल्लाह ने अपने हबीब को एजाजात और इकरामात से नवाजना चाहा तो अल्लाह ने नवाज दिया। आप वापस आ गए, सुबह का वक्त था, फजर की नमाज हरम में अदा की और जो लोग आपके साथ बैठा करते थे उन लोगों के सामने पूरा किस्सा सुनाया कि ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, ऐसा हुआ। और ये सफर तो महीनों बरसों का सफर था जो आपने एक रात में किया और लोगों को उसके सारे मंजर दिखाए। मुशरिकीन को बड़ा ताज्जुब हुआ, मोमिनीन को कुछ भी ताज्जुब नहीं हुआ, लेकिन मुशरिकीन को ताज्जुब हुआ। उन्होंने कहा अच्छा बहुत बड़ी बड़ी बातें आप कर रहे हैं, वो सब तो रहने दीजिए, जरा इतना बताइए कि बैतुल मक़दिस में दरवाजे कितने हैं, खिड़कियां कितनी, इतना तो बता दीजिए ताकि हम भी मानें कि आप देख के आए हैं। जाहिर है कि कोई आदमी किसी इमारत को देखेगा, आप जाते हैं टूरिस्ट स्पॉट पर और जाकर जगह जगह तारीखी मकामात देखते हैं तो क्या उसकी ईंटें, उसकी खिड़कियां, उसकी जालियां गिन के आते हैं क्या? बल्कि एक नजर में देख के आते हैं। सवाल ही गलत था, तासुब दुश्मनी और अदावत पर मबनी था। आपने देखा है बैतुल मक़दिस तो जरा बोलिए उसके दरवाजे कितने, उसकी खिड़कियां कितनी। हज़रत अलैहिस्सलाम को गुस्सा आया कि ऐसा सवाल करते हैं बदतमीज़ लोग हैं। लेकिन अल्लाह ने बैतुल मक़दिस आंखों के सामने ला दिया और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने दरवाजे गिन के दरवाजों की तादाद बता दी और खिड़कियां गिन के खिड़कियों की तादाद बता दी। अब जवाब तो कुछ दे नहीं सके, अपना समूह लेके रह गए, लेकिन झुटलाने लगे कि ऐसा कैसा हो सकता है, एक रात में कैसे हो सकता है, आसमान में आदमी कैसे जा सकता है, ताज्जुब की बात है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सब कुछ करा दिया था, अब जिब्राइल जहां नहीं गए हुजूर अलैहिस्सलाम वहां भी चले गए। अबू जहल को रस्ते में सिद्दीक अकबर मिल गए, ये इनकार का मुनकिरीन का इमाम था और वो तस्दीक करने वालों के इमाम थे। कहने लगा अब तो मान लो कि तुम्हारे साहिब मजनून हैं,
क्योंकि मक्के वाले कहते थे कि तुम्हारे साहिब मजनून है। कुरान ने कहा वमा साहिबकुम बिमजनून, मुसलमानों तुम्हारे साहिब मजनू नहीं है, यानी ये नबी। अबू जहल कहने लगा अब तो मान लो कि तुम्हारे साहिब मजनून हैं। तो हजरत अबू बकर ने कहा वो कौन सी दलील मिल गई है तुझे? कहा देखो ऐसे ऐसे कह रहे हैं, अब तो मानो ना कि वो मजनू हैं, मजजूब की बड़ है जो बोलते चले जा रहे हैं। तो सिद्दीक अकबर ने कहा कि किसने कही ये सब बातें? तो बताया कि तुम्हारे नबी ने कही है, अभी सुन के आ रहा हूं उसी मजलिस से। फरमाया अगर उन्होंने कही है तो मैं तस्दीक करता हूं कि आज रात ऐसा ही हुआ है, ऐसा ही हुआ है, मैं इसकी तस्दीक करता हूं। फिर आए बैठे, पूछा क्या किस्सा है या रसूल अल्लाह? आपने पूरी तफसील सुनाई। हुजूर अलैहिस्सलाम के हर तवक्कुफ पर कहते थे सदक़्ता या रसूल अल्लाह, आपने बिल्कुल ठीक कहा, आपने बिल्कुल सही कहा, आपने बिल्कुल सही कहा। हर जुमला खत्म होते ही कहते थे सदक़्ता या रसूल अल्लाह, बिल्कुल सही फरमा रहे आप, बिल्कुल सही फरमा रहे। तो हज़रत अलैहिस्सलाम ने जब बात ख़त्म हो गई और उन्होंने अखीर में कहा सदक़्ता या रसूल अल्लाह, तो हुज़ूर ने फरमाया नाम व अंत सिद्दीक या अबा बकर, मैं तो सच ही कहता हूं और आज तुम सिद्दीक का लकब देता हूं, तस्दीक करने वाला। इसी वजह से उनके नाम के साथ आज तक सिद्दीक लगा हुआ है। और चूंकि तमाम सहाबा ने तस्दीक की है इसलिए उनको सिद्दीक अकबर कहा जाता है, सबसे बड़ा सिद्दीक तो वही है। ये वाकया कहा जाता है तारीखी इख्तलाफी रिवायात की रोशनी में, बहुत सी यानी तारीख में बहुत सी चीज़ों में इख्तलाफ होता है क्योंकि अब कोई जाके तहकीक तो नहीं कर सकता। अलबत्ता ये कहा जाता है कि रजब के महीने में 26 तारीख के बाद जो रात आई यानी 27वीं शब, उस शब में ये किस्सा पेश आया था। मेराज इसको कहते हैं, पूरे वाकया सीरत की किताबों में इसको मेराज या इसरा कहा जाता है। इस पूरे वाकया पर बहैसियत मजमूई ईमान लाना मुसलमानों पर फर्ज है। हमारे नबी को मेराज हुई है जिस्मो जान के साथ एक मरतबा, बाकी मनामी और मुकाशफाती मनाम मेराज कई दफा हुई। शुर्राह हदीस 5 या 6 दफे आपको मेराज होने का तस्करा करते हैं, लेकिन जिस्म और जान के साथ जैसे दुनिया में आप सफर करते थे ऐसे आखिरत का सफर किया है, ये एक दफे हुआ है। और गालिबन 11 या 12 या 13 ही नबूवत में हुआ है, हिजरत से पहले ताइफ के वाकये के बाद। ये एक दफे की मेराज मनामी नहीं है, कशफी नहीं है, ये मेराज जिस्म जान के साथ हुई है हुजूर अलैहिस्सलाम को। इस पर मजमूई तौर पर ईमान लाना ईमानियात में दाखिल है, इसकी जुजियात पर ईमान लाना फर्ज नहीं है क्योंकि वो इख्तलाफ रिवायात की वजह से तावील की उसमें गुंजाइश है। लेकिन बहैसियत मजमूई वाकई मेराज पर ईमान लाना और इसको आपके मुजजात में शुमार करना, ये हमारे ईमानियात में दाखिल है। चुनाचे अलाकीदतु तहाविया में इमाम अबू जाफर तहावी ने, जो तमाम दुनिया के अहलुस्सुन्नत वल जमात के मुत्तफ़क़ाले अकायद लिखे हैं, उसमें यह भी लिखा है कि वल मेराज हक्कुन, मेराज का ये वाकया हक है, हम इस पर ईमान रखते हैं, हम इस पर इनकार नहीं करते। बहरहाल चूंकि यही दिन चल रहे हैं, अगला दिन शनिचर का, कल का मेराज का है, यानी मेराज की रात कहा जाएगा कल के दिन के बाद जो रात आएगी। पर मैंने इसी मुनासिबत से आप लोगों को एक झलक, एक मख्तसर सा खाका वाकये मेराज का, जिसका अकीदे से ताल्लुक था, बस इतना हिस्सा मैंने आपके सामने बयान कर दिया कि थोड़ा सा खाका जहन में आ जाए। बाकी ये कि जिस रात को ये वाकया पेश आया है वो रात चाहे 27वीं रजब हो या कोई सी रात हो, उस रात की कोई फजीलत हजरत अलैहिस्सलाम ने हमें नहीं बताई। उस रात की तो थी जिसमें यह किस्सा पेश आया है, लेकिन हर साल उस रात में ये फजीलत लौट के आती है, ये बात हुजूर अलैहिस्सलाम ने नहीं बताई है। जब आपने नहीं बताई है तो ऐसा समझना हमारी तरफ से ईमानियात में इजाफा होगा,
और ईमानियात में कमी भी नहीं की जा सकती, ईमानियात में इजाफा भी नहीं किया जा सकता। इस वजह से कोई खास अमल तो इसमें आया नहीं है। जो अमल मशहूर है अखबारों वगैरह में आ जाते हैं, ये किताब और सुन्नत के दलाइल से साबित नहीं है, इसलिए उन पर एतमाद और यकीन नहीं किया जा सकता। अलबत्ता जब जब मेराज की याद ताज़ा होगी, तब तब मुसलमानों को अपने नमाजी और बेनमाजी होने का एहतसाब करना चाहिए कि असल चीज, असल पैगाम इस वाकये का और इस रात का मुसलमानों को नमाजी बनने का हुक्म है। ये असल पैगाम है, इस पैगाम पे जायजा लो। और ख्वाहिशात नफसानियां पूरी करना, तफरीहात करना, होटलों को, बाजारों को, मस्जिदों को बिजली के कुमकुमों से सजाना और रात तमाम मोटरसाइकिलों पर रेसिंग करना और घूमना फिरना और सड़कों के ऊपर मटर गश्त करते रहना, आवाजें निकालना, सीटियां बजाना, जैसा कि लोग वैलेंटाइन डे में कर रहे हैं और जैसा कि लोग क्रिसमस में कर रहे हैं और जैसा कि लोग मुख्तलिफ बेहूदा त्योहारों के अंदर कर रहे हैं, वो सारी बेहूदगियां मेराजुन नबी के नाम पर, शबे मेराज के नाम पर मुसलमानों का करना तुफ है ऐसी हिमाकत के ऊपर। और अफसोस है नबी से निस्बत रखने वाले ऐसे गुस्ताखों के ऊपर कि जिन्होंने अपने तर्ज अमल से अपने नबी की आबरू को नुकसान पहुंचाया, जो अपनी हरकतों से अपने नबी की शराफत, खुददारी और वकार का तार तार करते हैं। ये बेहूदगियां मुसलमानों को नहीं करनी चाहिए। हाँ, अगर आपको वाकई नबी से मोहब्बत है और आज मेराज की याद आ रही है, वुजू बनाओ, मुसल्ला बिछाओ, नमाजें पढ़ो, दुआएं मांगो, अपने गुनाहों से इस्तिग़फ़ार करो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कहो कि हमने आपके हबीब की कदर नहीं की, आपने तो इतना ऊंचा मकाम दिया, हमने तो उनका कोई मकाम ही नहीं समझा, हम माफ़ी मांगते हैं, हम उनकी इज्जत करेंगे, हम उनका एहतराम करेंगे, हम उनके हुक्मों को अपने सर का ताज बनाएंगे, हम उनके हलाल और हराम का एहतराम करके उस पर अमल करेंगे, हम उनके दीन, किताब और सुन्नत और शरीयत की मुताबिक जिद। इसके वादे करो अल्लाह से, अगर मोहब्बत है तो कुछ करके दिखाओ मोहब्बत। ये सारे तो नफ्स को, शैतान को, इबलीस को खुश करने के धंधे हैं जो मुसलमानों ने दूसरों की देखा देखी अपने लिए पसंद कर लिए हैं। मुस्लिम नौजवान सोचते हैं कि वो लोग क्रिसमस में करते हैं, वो लोग फलां तारीख को करते हैं, वो फलां में, हमारा भी कोई दिन होना चाहिए बेहयाई का, हमारा भी कोई दिन होना चाहिए फजूलियात का और गलत कामों का। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। हमारी खुशी वो नबी की दी हुई है और हमारा गम नबी का दिया हुआ है। गमी हो या खुशी, खुशहाली हो या तंग माशी, अच्छे हाल में हो या बुरे हाल में, सेहत में हो या बीमारी में, जवान हो या बूढ़े, हम अपने आका के मुअज्जज, मोहतरम, मुकद्दस कल्चर के साथ जिंदगी गुजारें। यही हमारा फख्र है और यही हमारी शान है और यही हमारी पहचान है। अल्लाह अपने करम से हमें सही समझ नसीब फरमाए दीन की और तौफीक अमल नसीब फरमाए। आमीन। व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह।